told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll... ये जनाब हम पहुंच चुके हैं, ये सईदा वाली पुल वाला बड़ा मशहूर स्पॉट है का ना, नाला एक का। तो अभी आपको थोड़ी सिचुएशन बताते हैं। ये सुभान भाई साथ दो तीन डोरें चेक करने के लिए लेके आएंगे, पानी शानी की सूरत आपको बताने के लिए। प्रॉपर शिकार नहीं खेलने हैं, तो मैं इनके साथ आया हूँ देखने के क्या सीन है आजकल ना एक का। ये रास्ता है, ये हमारे बहुत करीब है और माशाल्लाह इधर से बड़ा बड़ा शिकार हुआ लोगों को, हमें भी बड़ा हुआ है आंधी की वजह से। ये देखो सारे दरख्त गिरे हुए हैं। कल रात को जो तूफान आया था आपने मेरी वीडियो देख ही ली होगी यार, उसमें बताया ही हुआ है, दिखाया नहीं हुआ, लेकिन ये है कि दिखाना क्या था, दिखाने के काबिल कुछ बचे ही नहीं था। इधर सांप भी बहुत ज्यादा है इस एरिया में। वो देखें, वो बड़ा मशहूर स्पॉट है टालियों वाला ना, इधर नाला एक पर, तो उधर शिकारी बैठे हैं ऑलरेडी। इधर शायद ही कोई दिन हो आपको जो है ना ये जगह खाली मिले सारी, इधर लोग बहुत ज़्यादा शिकार करते हैं, इजी एक्सेसिबल है ना इधर सियालकोट के लोगों के लिए। और इधर बहुत बहुत बड़ी मछली है, हमने तकरीबन खुद तो हमने 4-5 किलो की निकाली हुई है, लेकिन देखी हुई है कि 8-10 किलो की भी, और इससे भी बड़े ज़्यादा किस्से सुने हुए हैं कि जी बहुत बहुत बड़े दाने निकले हैं इधर से इस एरिया से। अभी आजकल ये गंदगी या बारिश वगैरह की वजह से हो गई है, ये जब पानी आएगा अभी कोई पता नहीं 10 दिन तक आ जाए 5 दिन तक आ जाए तो ये सारा कुछ है ना साफ हो जाएगा। But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Smile until I look away, but I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.